स्वागत है भाई आप सभी का हमारे एक और नई वीडियो के अंदर। तो कैसे हो आप लोग, आई होप से अच्छे होंगे। तो जैसा कि भाई आपस में मैंने देखा था कि हमारे टायर जो हैं वो बार बार फट रहे थे, इसलिए हमने उन्हें रोकने के लिए नट बोल्ट कसवाए थे, लेकिन वो चल नहीं पाए। तो इसलिए आज फाइनली दूसरे टायर डालने की तैयारी कर दी है। तो बिना किसी देरी के चलते हैं ट्रैक्टर को टायर खुलवाने के लिए, लेट्स गो। तो भाई फाइनली सबसे पहले तो इस ट्रैक्टर को हटाएंगे यहाँ से, क्योंकि निकलेगा नहीं, यहाँ रास्ता कम है ना। इधर ये रोटावेटर खड़ा है, इधर ट्रैक्टर खड़ा है। सबसे पहले इस ट्रैक्टर को हटाते हैं और अपने ट्रैक्टर को निकालते हैं, निकाल के मिलते हैं फिर। लो भाई ट्रैक्टर अपना लगा दे साइड में और चलते हैं। लो जी फाइनली ट्रैक्टर निकाल लिया बाहर। तो अब चलते हैं सीधा मिस्त्री की दुकान पर टायर खुलवाने के लिए। लो भाई फाइनली अपने मिस्त्री की दुकान पर आ चुके हैं। और ये टायर इस टायर ने ज़्यादा परेशान करें भाई हम। ये इधर से फट रहा है, ये वो फट रहा और वो फट रहा नीचे से। इस टायर ने ज़्यादा परेशान करें भाई हम, तो दोनों ही चेंज करवाएंगे अब। तो मिस्त्री की दुकान पर आ गए, अब फटाफट से खुलवाते हैं। लो भाई ये खोल ले टायर, तो खड़ा कर दिया। अभी तो कभी कभी खट खट बोले हैं। हाँ भाई मित्रों हटियो आगे कहियो क्या करवा रहा। अब बताओ कौन से टायर डलवानी चाहिए हमें? 16-28 के बता रहे। 16-28 के 100 के 16 के खींच ले गई 16 के ने। तो बता ना बात कहीं बता क्या नींद आती है। नींद आ रही है? इतनी जल्दी नींद आ गई? अरे मेरे तो 10 रुपये हो गए भैया के 10 रुपये हो गए, साले के 10 रुपये के चक्कर में पछतावा। लो भाई ट्यूब अपनी चेक होने लग रही है। चल तू दे दियो। ट्यूब अपने 23 पंचर हैं पूरे। बस टायर खोल कर धर लिया अपना, उधर उधर। और बस थोड़ी देर में आने वाले हैं टायर भी, तो इसे चढ़ा देंगे फिर दूसरा खोल के तो करते हैं वे उसको काम। अभी तो अपना ट्रैक्टर पूरा लंगड़ा हो गया। लो जी टायर चेक करो एक बार। पुराना वाला ओए नया वाले टायर लेकर आएंगे वो। तेरा कहीं है ना, ये लेगा जल्दी। अभी न उतारते हैं भाई सबसे पहले में। चल लो जी उतार लिए अपने टायर, करो खड़े वहाँ पे।
टायर से लगा दे, ऐसे लगा दे, लेगा। रुक जा, ले चलेगा। बस मुझे लगा दे रोहित। बाबा ये टायर चढ़ा दिया। अब ये ओटी में देखो यार कितना फर्क है, उसकी पतली टाइप में गुट्टी है। फिटिंग अभी बैठेगा, अभी इसमें हवा भर दे। कैसा लग रहा है टायर? भाई बढ़िया लग गया है, देखियो साले में दम भी नहीं है नीचे में। देखियो भाई हेलमेट और टंकिया भाई, 4x4 भी है। मक्कलाट ले जाओ, मक्कलाट ले, हेलमेट भी पहन लियो। हाँ भाई मक्कलाट ले। और कैसा लग रहा है ये, कैसा लग रहा? हाँ ये ना, यहाँ से पता चल रही है नहीं, यहाँ से तो बिल्कुल चुपका रखी है। अभी ले जाया ओरिजिनल तो रुक तो सही। लाओ लोगे नहीं। बस फूट लगा दो आगे कुछ टाइम। लगे पड़ी हैं तो भाई वो वाला टायर तो हो गया सेट। जैक उतर गया, बीएस वाले टायर पर लगेगा जैक। लगा दो टायर में आगे। चेक करोगे? घुमाइए एक बार। क्या कर रहे हो? हैं? यहाँ देख लो, दुकान में लग रही है।
भाई ये अपने फ्रंट टायर ये जा रहे हैं। वो दे दिए, ये चढ़ा दिया एक टायर। आजा आजा आजा। पेंटिंग चल रही है। सीधा पकड़ा लगा। वो जी अपने दोनों टायर चढ़ गए हैं और अब इसमें हवा भरी जाएगी। तो एक बार बताओ भाई कमेंट में, इन टायरों में लुक सही लग रही है ट्रैक्टर की या पहले वाले टायरों में सही लग रही थी? इनकी गुड्डी ना थोड़ी पतली है, उन टायरों की थोड़ी मोटी थी। ये फ़र्क है बस उन टायरों में और इन टायरों में। देखो इस साइड से देखो। और भाई कमेंट बॉक्स में बता देना इनकी लुक कैसी लग रही है। बाकी भरवाते हैं हवा। इंजन चालू कर रहे हैं मिस्त्री साहब। कैसी लग रही है लुक? पहले बढ़िया लग रही है या बढ़िया लग रही है बताओ? अब लग रही है। पानी कैसे फेंक रहा है? तेल फेंक रहा? अच्छा। ज़्यादा फर्क तो नहीं है, पहले जितना ही चल रहा है जैसे पहले चल रहा था। बाकी चलते हैं अब इस तरफ।
चला ओए चला, कान पे लगाना भाई। भीम का कॉल लगा। भीम को कॉल आ गया भाई। हेलो भाई, लड़ाई होगी? अभी ला रहे हैं भाई साहब, थोड़ी देर लगेगी आपको। ठीक है तो गाना चला दे, दूसरा चला तेज आवाज करके। हट जाओ हट जा। तो भाई आप चेक करो ट्रैक्टर के लोग, अब बताओ कैसी लग रही है। 15-20 आईफोन भाई देख सकते हो हम पे मोबाइल दिखाया था अभी। साला मारूंगा तो और बजाऊं।